हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम माइक्रोवेव में कर्ड मोड पर जो है हम दही जमाने जा रहे हैं। तो कर्ड मोड पर दही जमाने के लिए हमें एक जो है बोरोसिल बोल में या माइक्रोवेव सेफ बोल में बॉयल मिल्क लेना है। नॉर्मल टेम्परेचर पर बॉईल करने के बाद हमें उसे नॉर्मल टेम्परेचर पर लाना है। नॉर्मल टेम्परेचर पर लाने के बाद हमें कर्ड लेनी है और उसको दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद चलिए अब हम इसे माइक्रोवेव के अंदर जो कर्ड प्रूफ और डो प्रूफ मोड होता है उस पर हम इसे रखकर जो है दही को जमाएंगे, कर्ड को। इससे कर्ड बहुत जल्दी और अच्छा जमता है। चलिए जमाते हैं। चलिए अब हम दूध को माइक्रोवेव में रख देते हैं। ये हमने ट्रे को माइक्रोवेव में रख दिया है। अब डोर को क्लोज कर देंगे और माइक्रोवेव को स्टार्ट करेंगे। अब आप इसमें देख सकते हैं, इसमें जो हमें मोड लेना है वो लेना है कर्ड प्रूफ। ये कर्ड डो प्रूफ मोड है। इसमें कर्ड भी जम जाती है और डो भी प्रूफ हो जाता है। तो इस जो नंबर 1 पे है वो कर्ड लिखा है, सेकंड पे डो लिखा, तो वो जो फर्स्ट नंबर वाला होगा वो हमारा कर्ड बनाने के लिए क्लिक कर दिया। तो अब हमें इसमें जो है 1 बाय 1 सेलेक्ट करना है। मैं इसके अंदर भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कर्ड डो प्रूफ, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं जो फर्स्ट नंबर वाला है 1 बाय 1 वो हमें लेना है कार्ड बनाने के लिए। तो 1 बाय 1 सेलेक्ट करेंगे हम। ये हमने सेलेक्ट करके 1 लिया तो 1 बाय 1 सेलेक्ट हो गया हमारा। सेलेक्ट करने के बाद हमें सीधा स्टार्ट बटन क्लिक करना है। स्टार्ट क्लिक करने से ये 35 मिनट्स का जो है टाइमर आया है। अब इसको चालू करके आप बिल्कुल छोड़ दीजिए। जो इसकी माइक्रोवेव की जो हीटिंग पावर होगी वो इतनी बस हल्की गर्म होती है जिससे कि दही जो है जम जाता है। वो आप ये मत समझिए कि हमने ट्रे रख दिया तो हमारा मिल्क बॉईल हो जाएगा या कुछ ज़्यादा टेम्परेचर होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसको बीच में अगर चेक करना चाहें 5 मिनट बाद आप इसको खोल के चेक करना, बिल्कुल नॉर्मल हल्की गरमाई की हीट इसमें होगी, जितनी हीट गर्मियों में समर में होती है दही को जमाने के लिए। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम 35 मिनट्स का वेट करते हैं कर्ड को जमने के लिए और इसको माइक्रोवेव को चालू रहने देंगे। इसमें आप एक बात और ध्यान दीजिए कि आप सोचिए कि इसकी जो ट्रे है आप देख सकते हैं घूम नहीं रही है, तो कहीं आप ये मत समझिए कि माइक्रोवेव ऑन नहीं है और चल नहीं रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो है इसकी नीचे की जो प्लेट्स है वो घूमती नहीं है, सिर्फ इसमें टेम्परेचर जो है हल्का सा वार्म रहता है जिससे कर्ड जो है जमती है। फ्रेंड्स 35 मिनट हो चुके हैं। चलिए हम माइक्रोवेव को खोल के देख लेते हैं। ये देखिए हमारी दही जम चुकी है। ये देखिए दूध बिल्कुल गाढ़ा होने की वजह से दही भी बहुत अच्छी जमी है। अब आप इसे ट्रे को आधे घंटे ऐसे ही रखे रहने दें और उसके बाद फ्रिज में ठंडा करके इसे यूज़ कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।